दूर दूर तक रेत फैला है, सूरज तेज चमक रहा है। एक काला कौवा उड़कर आता है और एक छोटा पौधा, पपीते का, लगाता है। कौवा एक छोटी बाल्टी में पानी लाता है और पौधे को सींचता है। पेड़ पर पके हुए पपीते लटकते हैं। एक्शन। कौवा एक पपीता तोड़ता है और मजे से खाता है। अचानक मौसम बदलता है, पत्तों पर कीड़े दिखाई देते हैं। पत्ते सूखने लगते हैं, फल गिरते हैं। पूरा पेड़ सूख जाता है, पत्ते झड़ जाते हैं। कौवा पेड़ के पास बैठकर उदास हो जाता है।